अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज हमारे साथ है अशरफ अली भाई, एक्सट्रीम गोट फार्म के ओनर, और वो बता रहे थे कि ये शेरा की माँ है, जो शेरा उनका बकरा है, और ये उसकी बहन साथ ही पैदा हुई। तो अशरफ भाई, ये कितने साल की बकरी रहेगी भाई? भाई ये लगभग एक 6 साल की बकरी होगी, 6 से 7 साल की बकरी है। 6-7 साल जी। हाँ। और अभी भी ये बच्चे दे सकती है ना? अभी बच्चे देती है, अभी प्रेग्नेंट है, जस्ट अच्छा। अभी क्रॉसिंग हुई है बकरी है। जी आज पंजाब में इतने क्वालिटी की प्योर बकरियां ना के बराबर है। जी जी। ये बकरी का आप साइज देखेंगे, हाइट इतनी नहीं है इसकी, लेकिन आप अगर हाँ। प्योरिटी की मानने देखेंगे तो इसका बच्चा आज लगभग 50 इंच के आसपास जाने वाला बकरा है इसका। हाँ। इसके अंदर में इतना जेनेटिक है कि ये बड़े से बड़ा बच्चा पैदा कर सकती है। जी ये सोचना जरूरी है। जी बड़ी बकरी हो तो बड़ा बच्चा नहीं आएगा। जी जी। बकरी के अंदर में, बीटल के अंदर में आंख बहुत मायने रखती है। हाँ। अच्छा, तो कुछ इन्फॉर्मेशन बता सकते हैं? आप अगर इसकी आंख देखेंगे माशाल्लाह तो ब्राइट बड़ी आंख है। हाँ हाँ। अगर आप इसको फोरहेड से देखेंगे तो दोनों आई बॉल बकरी के बाहर निकले हुए हैं। अच्छा हाँ। और ये बहुत इसका सीक्रेट है, बीटल की प्योरिटी का सीक्रेट ये है। बहुत कम लोग इसको जानते होंगे, आज तक किसी ने बताया नहीं होगा। अच्छा। आई बॉल पूरे बाहर निकले, ये कोई भी बकरी जिसका आई बॉल बाहर निकला हो, हाँ। आंख में इतनी ब्राइटनेस हो, इतनी चमकदार सफेद आंख हो बकरी की, जी। और आंख के बीच में एक लाइन है। हाँ हाँ। अगर बकरे के आंख के बीच में लाइन है तो बहुत प्योरिटी मानी जाएगी इसमें। अच्छा। आज ये ना के बराबर है। और इसी के साथ एक फीमेल भी पैदा हुई थी शेरा के साथ की, ये मतलब शेरा की सिस्टर है। हम्म। बहुत बड़ी पटिया नहीं है, अभी इसकी उम्र लगभग 2.5-3 साल की है। जी जी। इसमें भी सेम कैरेक्टरिस्टिक्स है सेम इसकी माँ के कैरेक्टर जैसे? है। अगर आप इसको देखेंगे तो इसमें आंख में एक धब्बा भी आएगा इनके। हाँ हाँ है, हल्का सा एक पुरानी नस्ल की एक निशानी है इनके आंख के धब्बे। अच्छा। इन जी बकरियों को आंख की तरफ से आप पहचान सकते हो। जी। अभी मैंने पकड़ी हुई है, ये थोड़ा नर्वस फील कर रही है जानवर। ये साथ की पैदा हुई है क्या भाई? हाँ जी, ये एक ही वक्त पे पैदा हुए, एक ही बाप एक ही माँ से बने बच्चे। अच्छा। और ये भी ब्रीडिंग के लिए अभी? जी जी, अब ये ब्रीडिंग पर्पस पे। माशाल्लाह। अभी ये बकरी किंग कॉन्ग की तरफ से हम लोग प्रेग्नेंट करा रहे हैं इसको। किंग कॉन्ग? जी। तो जो शेरा की लाइन है, हाँ। उसको किंग कॉन्ग के साथ में, और किंग कॉन्ग वाली लाइन वो शेरा के साथ में, अच्छा। ताकि इनब्रीड ना हो और बेहतरीन से बेहतरीन नस्ल बन सके। क्रॉस ब्रीडिंग। जी। वो बड़ी बड़ी बकरियां ले आओ। हाँ डाल देंगे। तो ये अशरफ तो अली भाई के जो शेरा अ, सेकंड टॉलेस्ट बकरा है इंडिया का माशाल्लाह, और उसकी माँ थी और बहन थी। जज़ाकल्लाह खैर अशरफ। शुक्रिया भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा भाई, और कुछ एकदम खास ऐसी इन्फॉर्मेशन पंजाबी या बीटल लेने के टाइम, ये मतलब जो आज लोग ऐसा, जिसमें लोग ये एड़ा बन देखिए, जाते ये हैं? अगर पंजाब की सबसे प्योर बकरी कहेंगे तो ये बकरी आप कह सकते हैं। अच्छा। जी जी। देखिए ये बकरी का जो स्ट्रक्चर है, हाँ। आप देखेंगे यहाँ से लेके बकरी का जो पेट है, जी ये एरिया जी जी। नीचे की तरफ ज्यादा है। हाँ। इन बकरियों के बच्चे पैदा होने के एक हफ्ता तक, जब पैदा होते हैं तब तक एक हफ्ता तक बच्चे खड़े नहीं हो पाते। अच्छा। इतनी प्योरिटी होती है इनके अंदर में। 6-7 दिन तक तो इनको उठाना पड़ता है, दूध पिलाना पड़ता है। बहुत बड़े बोन के बच्चे पैदा होते हैं, बहुत बड़ी फ्रेम के बच्चे पैदा करती है बकरियां। ये हमारा एक सपना था, ड्रीम था कि ये बकरी हमारे बड़े बकरों से मेट हो जाए। जी। अभी हमारे फार्म पे है माशाल्लाह। इसकी आंख अगर देखेंगे तो ये रेड आए हैं। हम्म। अभी ये हाँ जी। एक बात है, अभी मैंने आपको बताया सफेद आंख के बारे में, जितनी हाँ। चमकदार हो, और उसके अपोजिट डायरेक्ट में बता रहा हूँ आपको कि ये रेड आई बकरी है और उससे भी बेहतरीन है। पंजाब के अंदर में आंख में 2 आंख आती है, एक लाल आंख में आती है, एक सफेद आंख में आती जी। है। अगर आप इसकी आंख का मसला अगर छोड़ दें, अगर आप इसको स्टडी करें तो बकरी के अंदर में बहुत लंबा कान, जी। हाँ बकरी की टेल आप देख सकते हैं, हाँ टेल की हाँ लंबाई भी बहुत है। हाँ। अच्छी और खासी ये जो माशाल्लाह। शेप है, इसको बीटल का शेप कहा जाएगा जी ये जी। बकरी के अंदर में। हम्म। अगर कोई बीटल बकरी हो सकती है, प्योरिटी के अंदर हो सकती है, तो वो ये उसका एक हाँ। बेहतरीन एग्जाम्पल हम कह सकते हैं आज की तारीख में, जी ये बकरी है। जी बहुत जी। बेहतरीन एग्जाम्पल हम कह सकते हैं। क्या हाइट पे होगी फिर भी ये? ये 41 इंचेस के आसपास है बकरी अभी। अच्छा, बकरी की ईयर लेंथ मैटर करती है क्या? बकरी की कान की लेंथ भी मैटर करती है क्या? पंजाबी के अंदर में इतना लंबा कान आज की तारीख में बहुत कम आ रहा है। अच्छा। अभी पहले के जमाने में जो हमारे शौकीन लोग हैं मुंबई वाले, हम्म।
जो ब्रीडर्स है वो हाँ जी। रेफर करते थे बहुत लंबा कान, हाँ कान को पसंद किया जाता था, पर आज की तारीख में कान पंजाबी का इतना हो गया, हाँ, वो हार्डली बहुत से आधा। बहुत इतने लेंथ के कान अभी आते हैं। ये निशानी है लंबा कान जी इनकी जी। नस्ल की। इसका जो बच्चे हैं उनके बच्चों की कान की लेंथ 18-19 इंच तक है। इंशाल्लाह उसकी फोटो मैं आपको देता हूँ, वो भी आप पोस्ट करिएगा। जी जी। माशाल्लाह। तो आपके सामने अशरफ भाई ने बहुत ही वैल्यूएबल और अच्छी इंफॉर्मेशन शेयर की है पंजाबी बीटल बकरियों से रिलेटेड, जो कि आम बायर्स को भी काम आएगी, जो लोग को कुछ सेलर्स एड़ा बना देते कि भाई प्योर है, प्योरिटी है, ये है, ऐसी है, वैसी है। जी हाँ। भाइयों ये बकरी आप देखेंगे, जी जी, बोलिए। हाँ बताइए। ये बकरी इसका भाई जो है इस बकरी का, हाँ। पंजाब के अंदर में इसके भाई ने किलोज के अंदर में सर्टिफिकेट मिला है। अच्छा, इतने हाँ ज्यादा जी जी, सर्टिफिकेट हमने है, देखे गिनती थे वो नहीं बकरा। करेंगे। हर जगह पे इसका भाई ने प्राइज जीते हैं। ब्राउन एंड व्हाइट कलर का इसका भाई है। आज तकरीबन 10 साल के ऊपर उसकी उम्र है। जब मैं शौक में आया था वो टाइम पे वो बकरा 8 दांत पे था। जी। हम लोगों ने बहुत कोशिश करी, पर ब्रीडर बहुत मजबूत इरादे का है। अभी बकरा जिंदा है। उसकी अभी कंडीशन की वीडियो मैं भाई को देता हूँ, वो पोस्ट करेंगे। इंशाल्लाह। ये बहुत ही बड़े बकरी की बहन है। और इस बकरी का आप एक देखेंगे तो इसकी अडर की साइज, हाँ अभी इस अडर्स में मस्टैडिस है। हाँ। अभी ये जो ठीक थन है है। बकरी के हाँ खराब है, क्योंकि इस बकरियों का मिल्किंग रिकॉर्ड जो था बहुत था। जो इसके प्रीवियस ओनर थे जी। उनकी थोड़ी सी नजरअंदाजी की वजह से इसके थनों में दिक्कत आ गई, बकरी के थन खराब हो गए। अच्छा। बकरी की उम्र अभी 7 साल के ऊपर है। माशाल्लाह। हम लोगों ने ये बकरी खरीदी सिर्फ ब्रीडिंग के लिए, किंगकॉन्ग के लिए। अच्छा। हाँ, इसके साथ में जो बच्चा पैदा होगा इंशाल्लाह बहुत नाम करेगा। उम्मीद बहुत है इस बकरी में। इंशाल्लाह। ये ज्ञानी वाला की बहन। ये और एक पंजाब की सबसे मशहूर नस्ल है शेरा नस्ल, जी जो जी। अपने पास में शेरा है। हाँ उसी हाँ। लाइन में से थोड़ा सा एक दूसरे ब्रीडर ने डेवलप करी है ब्लड लाइन। ये पंजाब के बहुत मशहूर ब्रीडर है जिन्हें हम मट्टी भाई के नाम से जानते हैं। अच्छा। उनके घर की बकरी है। प्योरिटी में माशाल्लाह आज की तारीख में ये जानवर मिलना बहुत ही नामुमकिन बात है। अच्छा, ये जो बीटल में होता है अलग अलग कलर के, या जी क्या रहता है, वो हैदराबादी क्रॉस रहते हैं, क्या रहते हैं, कुछ बताइए ना सर। देखिए, पंजाब में बीटल गया, पंजाब में हैदराबादी जो अभी मिक्स हुआ है, बहुत पैमाने पे मिक्स हुआ है, तो अभी वहाँ पे ब्लैक व्हाइट कलर के बकरे ज्यादा है। हाँ। पंजाब का जो बकरी का मेन कलर है हम्म। वो ब्लैक कलर, ब्राउन कलर, शेरा कलर, नागरा कलर, पीला कलर, और इसके साथ में ये 4-5 कबरा कलर। हम्म। ये 6-7 एक जो कलर है, यही पंजाबी बकरियों के असली कलर है। जी। लोगों के अंदर में गलत फहमी है कि पंजाबी जो बकरी है वो सिर्फ काले कलर में आती है। मैं बताना चाहूंगा, माशाल्लाह देखो आप, शेरा कलर बकरी है। जी, लेंथ भी तो माशाल्लाह उसकी बहुत अच्छी दिख रही है। और पंजाबी के अंदर में सिर्फ काली बकरी अच्छा। पंजाबी नहीं होती। हाँ। कुछ मेरे भाइयों ने, मेरे नजदीकी भाइयों ने, यहाँ पे जो फार्म वाले भाई है, उन्होंने ऐसा लोगों के दिल में डाल दिया कि सिर्फ ब्लैक बकरी पंजाबी बीटल है, प्योर बीटल है, तो ये गलत है। कलर आता है तो बकरी क्रॉस ब्रीड है, ये गलत चीज है। पंजाबी के अंदर में कलर वाली बकरियों की अलग वैल्यू है, अलग मायने है। काली बेशक। बकरी से ज्यादा लोग ये कलर वाली बकरी पसंद करते हैं। हम्म। काली बकरी का अपना स्टैंडर्ड है, कलर वाली बकरी का अपना स्टैंडर्ड है। जी। ये दोनों पर्पज में हमको ये काम आती है। इसमें कलर वाले बच्चे मिलते हैं, हमको कलर भी मिलता है, और बहुत बड़े हाइट के बकरे भी इनमें डेवलप करने की कैपेसिटी है। शेरा मेरे ख्याल से सब पंजाबी के अंदर में हम्म। सबसे जबरदस्त चीज, सबसे जबरदस्त बकरी, सबसे अच्छी बकरी, सबसे अच्छा कलर शेरा कलर है। शेरा कलर। जी। आज दुनिया का वर्ल्ड रिकॉर्ड है 296 केजी का, पाकिस्तान के अंदर में हम्म। शेरा ही बकरा था वो। अच्छा, हाँ देखे। तो पंजाबी के अंदर में शेरा जितना हो सके माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। जी जी। जज़ाकल्लाह। हमारा एक सपना था जी। इस बकरी के फादर को खरीदने का। अच्छा, क्या खासियत थी उस बकरी के फादर की? 45 इंच पे था, 2012-13 की बात है। जी। 45 इंच पे था बकरा वो। और हम लोगों ने बकरा खरीदा था। हाँ। खरीदने के बाद में जब बकरे को गाड़ी में डालने का टाइम आया, जी। जब बकरे को गाड़ी में डाला तो उसने गाड़ी के पे जो रस्सियां बंधी थी तोड़ करके उसने जंप कर दिया। फिर। जो बंदा था, उसका ओनर था, मालिक था,
बकरा बाहर आया तो जो उसको रकम दी थी बकरी की, उसने बोला यार पैसे पकड़ लो, बकरा हमें नहीं बेचना है। इसके बाद से बकरा 4-5 साल तक पंजाब के गांव-गांव घूमता रहा ब्रीडिंग जी, के लिए। जी, जी। बकरा आखिरी दम तक बिका नहीं, वो बकरा मर गया अभी लगभग मेरे हिसाब से 2012 से लेके अब तक का टाइम है। तो उस बकरे की बेटी ही है। अच्छा। खानदान में लंबा कान शेरा नस्ल के बच्चे आते हैं और माशाल्लाह इतनी प्योरिटी है उस खानदान में, बहुत ही खानदानी, बहुत ही जबरदस्त बच्चे देता है बकरा, वो बहुत अच्छा।